मैं आपको दिखाता हूँ खजूर का पौधा। और मैं कंफ्यूज हो गया था कि मुझे लगा कि ये हल्दी है, पर ये हल्दी नहीं है। ये मुझे लगा कुछ टाइम पहले कि ये हल्दी है, पर जब मैंने अंकल से पूछा कि अंकल क्या, तो उन्होंने बोला बेटा 100 के लिए ये हल्दी नहीं है। और मैंने पूछा खजूर है ना, तो उन्होंने बोला हाँ वो खजूर है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ भाई, वो वहाँ पे ध्यान से देखोगे वो पीला पीला आपको दिखाई दे रहा है, तो ये है खजूर। और वो अंकल यहाँ पे काम कर रहे हैं। उनको बोला मैंने डर नहीं लग रहा, अंकल बोलते नहीं हम हर दिन काम करते हैं ना, तो आदत पड़ गई है।